नमस्कार आपोनालोके चाय आछे डि क्रस करेन्ट स्टुडिओत मोर ऋतुमणि सेतिया भारतत बाकी नाय कोनो गणतंत्र चारिजन लोकर एकनायकत्ववादत परिचालित होइसे देश निर्वाचनत जयी हुवाटो डाङर कथा नहय हिटलारेओ निर्वाचनत जयी होइसिल जार्मानीर सकलो प्रतिष्ठानर ऊपरत हिटलारर नियन्त्रण आछिल सेयेहे तेओ निर्वाचनत जयी होइसिल भारततो ठीक एके कथाय होइ आछे जदि मोक गोटेइ ब्यवस्थाटो दिये তেতিয়া মই আপোনাক দেখুৱাম কেনেকৈ নিৰ্বাচন জিকিব পাৰি এই ভাইস্য কংগ্ৰেছ নেতা ৰাহুল গান্ধীৰ ভাৰতত গণতন্ত্ৰৰ অপমৃত্যু হৈছে প্ৰায় 100 শতিকাৰ আগতে স্থাপিত হোৱা ভাৰত এতিয়া ধ্বংসৰ গৰাহত বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিলে মানুহক অনৈতিকভাৱে আক্ৰমণ কৰা হয় বিচা গুছৰত কাৰাবন্দী কৰা হয় মানুহৰ বাক স্বাধীনতা নোহোৱা হৈছে ভাৰতৰ বিত্তমন্ত্ৰীয়ে ভাৰতৰ অৰ্থনৈতিক অৱস্থাৰ বিষয়ে একো নাজানে তেও মাত্র মুখপাত্রর কামহে করে ভারতের অর্থনীতিত কি চলি আছে সেই বিষয়ে বিত্তমন্ত্রীর জ্ঞান একেবারে নগণ্য উল্লেখ্য যে দিল্লি আরক্ষী যন্ত্রর মন্ত্রর বাহিরে নতুন দিল্লির সমগ্র অঞ্চলত 144 সিআরপিএফ সিআরপিসি ধারা জারি করেছে নিরাপত্তা আইন শৃঙ্খলা আর যান বাহনের সমস্যার প্রতি লক্ষ্য রাখি 5 আগস্টত নতুন দিল্লি জেলার এলাকাত প্রতিবাদ কর্নার করব নারিব কিয়নো আজি কংগ্ৰেছে দাম বৃদ্ধি আৰু নিবনুৱা সমস্যাৰ বিৰুদ্ধে দেশজুৰি প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিছে কথা আছিল ৰাষ্ট্ৰপতি ভৱন প্ৰধানমন্ত্ৰী ভৱন সংসদ ভৱন ঘেৰাও কৰাৰ What do you have to say on the Rahul? One comment. Rahul ji. কংগ্ৰেছ নেতা ৰাহুল গান্ধীয়ে কেইবাটাও ভাষ্য প্ৰদান কৰিছে বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে খৰব হৈ পৰিছে কংগ্ৰেছৰ যুৱৰাজ আৰু ভাৰতত গণতন্ত্ৰৰ অপমৃত্যু হৈছে বুলি তেওঁ মন্তব্য কৰিছে প্ৰায় 100 শতিকাৰ আগতেই স্থাপিত হোৱা ভাৰত এতিয়া ধ্বংসৰ গৰাহত এনেদৰে কেইবাটাও মন্তব্য কৰি বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছে তেওঁ উল্লেখ কৰিছে ভাৰতত বাকী নাই কোনো গণতন্ত্ৰ চাৰিজন লোকৰ একনায়কত্ববাদত পৰিচালিত হৈছে দেশ নিৰ্বাচনত জয়ী হোৱাটো ডাঙৰ কথা নহয় হিটলাৰেও নিৰ্বাচনত জয়ী হৈছিল জার্মানির সকল প্রতিষ্ঠানের উপর হিটলারের নিয়ন্ত্রণ আছিল সেয়েহে তেও নির্বাচনত জয়ী হয়েছিল ভারততো ঠিক একে কথাই হয়ে আছে যদি মোক গোটেই ব্যবস্থাটো দিয়ে তেতিয়া মই আপোনাক দেখুৱাম কেনেকৈ নির্বাচন জিকিব পাৰি এই ভাষ্য আছিল কংগ্ৰেছ নেতা ৰাহুল গান্ধীৰ এনেদৰে কেইবাটাও মন্তব্য কৰি বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে খৰব হৈ পৰিছে কংগ্ৰেছৰ যুৱৰাজ গৰাকী মন্তব্য পুনৰ আগবঢ়াইছো হাউ আৰ ইউ এনজয়িং দ্য অনসেট অফ ডিক্টেটৰশিপ ইন ইন্ডিয়া আৰ ইউ এনজয়িং ইট लोकतंत्र की जो मौत हो रही है उसके बारे में क्या लगता है आपको क्या महसूस हो रहा है कि जो इस देश ने 70 साल में बनाया उसको 8 साल में खत्म कर दिया गया है आज हिंदुस्तान में लोकतंत्र नहीं है आज हिंदुस्तान में 4 लोगों की डिक्टेटरशिप है हम महंगाई के मुद्दे उठाना चाहते हैं बेरोजगारी का मुद्दा उठाना चाहते हैं जो समाज को बांटा जा रहा है उसके बारे में हम चर्चा करना चाहते हैं यहाँ करना चाहते हैं पार्लियामेंट हाउस में करना चाहते हैं हमें ना बोलने दिया जाता है पार्लियामेंट हाउस में हमें डिबेट नहीं करी जाती अलाउ करी जाती है हमें अरेस्ट किया जाता है ये आज हिंदुस्तान की हालत है आप सवाल पूछिए इन इंग्लिश लुक व्हाट वी आर विटनेसिंग इज द डेथ ऑफ डेमोक्रेसी दैट्स व्हाट इंडिया is witnessing what India has built
ब्रिक बाय ब्रिक स्टार्टिंग ऑलमोस्ट अ सेंचुरी अगो इज बेसिकली बीइंग डिस्ट्रॉयड इन फ्रंट ऑफ योर आईज. ऑल ऑफ यू नो इट, द होल ऑफ इंडिया नोज इट. एनीबॉडी हु स्टैंड्स अगेंस्ट दिस आइडिया ऑफ द ऑनसेट ऑफ डिक्टेटरशिप, डजंट मैटर हु ही इज, वेयर ही कम्स फ्रॉम, व्हिच स्टेट, व्हिच रिलीजन, मेल फीमेल, ही इज विशियसली अटैक्ड, पुट इन जेल, अरेस्टेड, बीटन अप. वन सेकंड. The idea is that people's issues, whether they are price rise, unemployment, violence in society, people's issues must not be raised. That is the sole agenda of the government. And the government is being run to protect the interest of four or five people, and the government, this dictatorship is being run in the interest of two or three small business, big business people by two people. Jo opposition डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में लड़ती है, वो इंस्टीट्यूशंस के बल पे लड़ती है. मतलब जो देश का लीगल स्ट्रक्चर होता है, जुडिशियल स्ट्रक्चर होता है, जो देश का इलेक्टोरल स्ट्रक्चर होता है, जो देश की मीडिया होती है, उसके बल पर ऑपोजिशन खड़ी होती है. वो सब जो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो सब के सब सरकार को पूरा सपोर्ट दे रहे हैं. क्यों? क्योंकि सरकार ने अपने लोग इंस्टीट्यूशंस के अंदर बैठा रखे हैं. हिंदुस्तान का आज हर इंस्टीट्यूशन इंडिपेंडेंट नहीं है. हिंदुस्तान का हर इंस्टीट्यूशन आज आरएसएस के कंट्रोल में है. आरएसएस का एक व्यक्ति हर इंस्टीट्यूशन में बैठा है. तो हम एक राजनीतिक पार्टी से नहीं लड़ रहे हैं, हम हिंदुस्तान के पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर के खिलाफ लड़ रहे हैं. जब हमारी सरकार होती थी, इंफ्रास्ट्रक्चर न्यूट्रल रहता था, हम इंफ्रास्ट्रक्चर को कंट्रोल नहीं करते थे. दो राजनीतिक पार्टियों की लड़ाई होती थी, तीन राजनीतिक पार्टियों की लड़ाई होती है. आज इंफ्रास्ट्रक्चर सरकार का पूरा एक पार्टी के साथ है. फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर उनके साथ है. अगर कोई पॉलिटिकल दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करना चाहे, उस पर ईडी लगा दी जाती है, सीबीआई लगा दी जाती है, धमकाया जाता है, डराया जाता है. तो फाइनेंशियली मोनोपोली है बीजेपी की, आरएसएस की. इंस्टीट्यूशनली मोनोपोली है. इसीलिए ऑपोजिशन इफेक्टिवली अग्रेसिवली खड़ी हो रही है, बट इम्पैक्ट जो होना चाहिए वो दिख नहीं रहा है. चर्चा हो रही थी, वित्त मंत्री ने रिप्लाई दिया और ये